existing technology. So we are just trying to simulate all these things. So what we have done now, we have seen one tool, and our name of tool is haveibeenpwned.com. So if you want, you can also open the same tool. Just go through it. Please open this tool known as haveibeenpwned.com. So basically, after opening this tool, just write your Gmail ID on this tool. So can you share? I will do for it. Now share your Gmail ID. I will do it for you. Sir, I done it and I got good news. Good news? Very good. Excellent. So that means what? That your data is not compromised. Till now, I will say, till date, your data is not compromised. So you are safe. But you can see the examples there. So many examples are there. So what all are doing? Yeah, good news. Same. Very good. So till now, I will say, till date, this ID is not compromised. So abhi tak aapka record compromised nahi hua hai. That's a good news. But those who are getting it, that means what? That their data is available in market. So agar aapko fake phone calls aa rahe hain, aapko spam calls aa rahe hain, aapko emails aa rahe hain, kyun aa rahe hain? Because might be possible all your data is there in market. So why all these things are there? Because these all are the drawbacks of existing technologies. Abhi hum log baat kar rahe hain 2022 ki. Ye sab drawbacks hain, ye sab issues hain in existing technology. And that's why we need to go and jump into the blockchain technology. Why? Because just to solve all these problems, just to solve all this problem. And that's why what they will do, they will try to replace all these issues. Jitne bhi hum problem dekh rahe hain na, jo samasya dekh rahe hain na, ye sab solve hongi kisse? Aapke blockchain technology se. And guys, trust me, not only your Gmail ID, you can also check your professional email ID. I have seen multiple banks also that banks are getting compromised. Cosmos Bank. Any idea about Cosmos Bank? Canara Bank. So many banks are there. So their data is also there in market. And trust me, all these informations are there in market. Why? Because what they are doing, they are just using the technology. Wo keval IT ko use karna jante hain, but not in a safe manner. And that's why they need a proper solution against all such, we can say, frauds and scams and such data breaches. Clear? So in this manner, you can cross check your email ID. And suppose if you want to go for, if you want to check your phone number, what you can do? You can also write your phone number. Just write your phone number and you can also search your phone number. So because we are from India, so our phone number will be start with +91. So whatever your mobile number, just write +91 and then your mobile number and then search for it. Either it is there or not in data breach or not. So ye bhi aapne dekha tha for email ID. Aapko agar dekhna ho for your phone number, ki kya aapka phone number market mein available hai for sale. So you can also check by this +91 and then write your phone number, mobile number, and you can check for it. So this is the best tool to check about any kind of data breach. Clear? Any question, guys? Please let me know. Are you getting all these things, or should I? Yes, yeah, sir. Please. Sir, I am using this website. Have I been upon karke? But maine usme apni mail ID dali, like my official mail ID. There was a good news shown by this website. I have my another website which I use for Zomato and these kind of things. Okay. This also shows good news, but I got many advertisement or mails from different website companies. or different companies. Yeah. Even in my phone numbers also. So this doesn't mean that my data is sold or this website good. Is being fake good. Or like maybe. Yeah. Good. Good question. देखिए, might be possible कि आप बहुत सारे IDs use कर रहे हैं, आप apps भी use कर रहे हैं, लेकिन अब हम क्या देख क्या हम देख रहे हैं कि basically ये जो tool है, ये आपको ये show कर रहा है कि जितना भी data अभी आपने use किया है, जो भी आपने apps use किए, might be possible उन applications पे, उन websites पे, उन companies पे record आपका record breach ना हुआ। Company के पास बहुत data होता है, company के पास बहुत सारे server हैं, बहुत सारे उनके पास storage हैं। तो जो अटैक हुआ होगा उस कंपनी के ऊपर, माइट बी पॉसिबल उसमें आपका रिकॉर्ड नहीं था, दैट्स व्हाई यू गेटिंग गुड न्यूज़। तो जो जब अटैक कहां पे हो रहा है, ये थ्रेट्स कहां पे हो रहे हैं, ये थ्रेट्स कंपनी के ऊपर हो रहे हैं। ये जो अभी देखा हमने फॉर डोमिनोज पिज़्ज़ा, तो अटैक हुआ ऑन डोमिनोज पिज़्ज़ा, और उस अटैक में
जो जो भी उनका सर्वर कॉम्प्रोमाइज हुआ उस सर्वर में ये ईमेल आईडीज थे। तो डेट डजंट मीन कि डेट आपका आईडी सेल नहीं हुआ है, आपका रिकॉर्ड भी सेल हो रहा है, आपका रिकॉर्ड भी सेल हो रहा है, आपको भी एड्स आ रहे हैं, आपको भी चीजें मिल रही हैं। व्हाई? बिकॉज ऑल दिस कंपनीज दे आर कलेक्टिंग योर डेटा। अभी हम क्या देख रहे हैं कि क्या आपका रिकॉर्ड ब्रीच हुआ कि नहीं हुआ है, मतलब व्हाट इज ब्रीच, मतलब लीक हुआ है क्या मार्केट में। सो ये अगर गुड न्यूज है कि हाँ मेरा रिकॉर्ड ब्रीच नहीं हुआ है, तो आपका रिकॉर्ड ब्रीच मतलब कैसे कि आपका रिकॉर्ड अभी जो क्रिमिनल के पास में नहीं है, बट आपका रिकॉर्ड सेल तो हो रहा है। क्यों हो रहा है सेल? क्योंकि आप यूज कर रहे हो फ्री ऑफ कॉस्ट, वी आर नॉट पेइंग फॉर इट। सो व्हाट दे आर डूइंग, दे ऑल आर कलेक्टिंग योर डेटा एंड देन दे आर सेलिंग डेटा ऑन मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स। सो आपका रिकॉर्ड वहां भी जा रहा है। सो गाइस, फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स प्लीज जंप, और आई विल से स्विच इनटू दिस ब्रेव ब्राउजर। आप आज के बाद अपने मोबाइल फोन पे या अपने लैपटॉप पे आप यही यूज करें ब्राउजर। विच ब्राउजर? दिस ब्रेव ब्राउजर। एंड नॉट ओनली आप अकेले, अपने फैमिली मेंबर्स को भी कहें कि वो भी यूज करें। सो यू कैन सी देयर इट विल ऑटोमेटिक ब्लॉक ऑल योर ट्रैकर्स। जितने भी ट्रैकर्स आपको ट्रैक करने आएंगे ना, ये सबको ब्लॉक कर देगा। तो आपकी प्राइवेसी रहेगी, आपकी प्राइवेसी मेंटेन होगी, आपका टाइम बचेगा, आपकी स्पीड बचेगी। व्हाई? बिकॉज दिस इज अ ब्राउजर विच इज बेस्ड ऑन द ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। एंड ब्लॉकचेन यही है कि हमें जो एक सिस्टम बन गया है उसको रिप्लेस करना है नए सिस्टम से, ताकि ये डेटा ब्रीच ना हो, ऐसा रिकॉर्ड सेलिंग ना हो, जो हमारे यूजर्स हैं उनकी प्राइवेसी मेंटेन्ड हो, उनके साथ फ्रॉड ना हो, उनके साथ क्राइम ना हो, ये जो फेक न्यूज, फेक हेड स्पीच सबका मार्केट है, ये चीजें आगे फ्लोट ना हो। तो ब्लॉकचेन इज ऑल अबाउट दैट सिस्टम ओनली। क्लियर? तो थोड़ा समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा क्या है मतलब ये पूरा सिस्टम? गाइस, आर यू ऑल गेटिंग ऑल दिस थिंग्स? यस सर, ओके, यस सर, सो प्लीज, या सो इन केस इफ यू हैव एनी क्वेश्चन ना, प्लीज पोस्ट अ क्वेश्चन। अपने मन में कोई भी सवाल हो ना, तो प्लीज आप पूछिएगा। मैं फिर कह रहा हूँ, ये क्लासरूम सेशन को मत समझिएगा, आपको जो भी डाउट आता है ना आप मुझसे पूछिएगा, प्लीज। क्लियर? सो इन दिस मैनर ना, इफ यू आर गोइंग टू, या एनी क्वेश्चन? यस एक्चुअली यस सर, सर, आई वांट टू आस्क वन क्वेश्चन दैट ये या प्लीज मैंने अभी प्लीज जस्ट गो। देखा सर, ये जो आई हैव बीन पॉन्ड में, तो इसमें सर मेरा दिखा रहा है कि ब्रीच यू वेयर पॉन्ड इन, ठीक है, ओके इट इज रिटन ओवर हियर दैट डीजी मॉन स्पैन लिस्ट इन ओके ओ सितंबर 2016 ओवर 16 GB ऑफ लॉक्स ओ फ्रॉम अ सर्विस ओके इंडिकेट वेयर डीजी मॉन डॉट को डॉट इन वेयर ऑब्टेन मोस्ट लाइकली फ्रॉम अ अनप्रोटेक्टेड मोंगो डीबी इंस्टेंस, व्हाट डज इट मीन? सर्वर। ओके ओके सो कैन यू प्लीज शेयर योर ईमेल आईडी? प्लीज शेयर योर ईमेल आईडी, आई विल चेक ऑन दिस स्क्रीन ओनली। ओके, आई विल ओके, चेक गौरव एंड रिप्लाई। अंडरस्कोर रॉक्स 1279 या प्लीज राइट इट दिस वन सर, प्लीज राइट इट दिस चैट बॉक्स। सो आई विल जस्ट कॉपी एंड आई विल पेस्ट। या गॉट इट, याहू। ओके सो याहू, यू कैन सी, सो बेसिकली याहू इज हैविंग आई थिंक मोर देन 90% ऑफ वी कैन से डेटा ब्रीच रिकॉर्ड्स। सर, दिस सो इज माय ओल्डर ईमेल आईडी, आई वाज जस्ट सर्चिंग दैट ओके व्हाट इज द रिकॉर्ड ओके एंड व्हाट इज द स्टेटस या ऑफ दिस। या या नो इशू, कैन यू सी दिस वन? या सो आई थिंक योर आईडी इज कॉम्प्रोमाइज ब्रीच इन दिस रिकॉर्ड। या दिस वन, दिस डिजीमॉन। ओके नो, बेसिकली व्हाट इज डिजीमॉन? बेसिकली डिजीमॉन यू कैन से इट्स अ काइंड ऑफ, यू कैन से डेटा स्टोरेज सिस्टम, एंड योर डेटा इज लीक फ्रॉम दिस डिजीमॉन। एंड योर ईमेल एड्रेस, योर ईमेल मैसेजेस आल्सो, मींस व्हाट, समबडी हैज रीड आल्सो योर ईमेल मैसेजेस, दे गॉन थ्रू योर ईमेल आल्सो, प्लस योर आईपी एड्रेस मींस योर मशीन एड्रेस एंड योर नेम। सो ऑल दिस थिंग्स आर कॉम्प्रोमाइज। सो बेसिकली व्हाट हैपन ना, देयर वाज नो अटैक, अटैक वॉज देयर ऑन दिस वी कैन से डिजीमॉन मोंगो डीबी सर्वर। अब ये आपने यूज नहीं किया है सर, आपने जो ऐप यूज किया है ना, जैसे मान लो आपने ऐप यूज किया फ्लिपकार्ट फॉर एग्जाम्पल, तो फ्लिपकार्ट ने जो अपना रिकॉर्ड था वो उसने कहाँ रखा था? इस मोंगो डीबी सर्वर पे। तो अटैक कहाँ पे हुआ? अटैक हुआ उस मोंगो डीबी सर्वर पे, बट चूंकि आपका रिकॉर्ड था उस सर्वर में, तो उसमें आपका रिकॉर्ड वहां से लीक हो गया। सो अटैक आपके ऊपर नहीं, आपके ऊपर डायरेक्टली नहीं हुआ, अटैक हुआ उस मोंगो डीबी सर्वर पे कि सी देयर। एंड इन दैट पर्टिकुलर अटैक ना, योर ईमेल एड्रेस, योर ईमेल मैसेजेस, योर आईपी एड्रेस एंड योर नेम्स आर कॉम्प्रोमाइज। तो इस इससे क्या होता है Sir, I कि have a हम, question. या प्लीज गो Sir, अहेड। this website, yes sir, this website is tracking our email address
where it has been pawned by some other player. Yeah. But how so this website is able to do this? Okay. Good question. The third party or any? Yeah, good question. Let me answer your question. No, basically what this have I been is doing. Okay, coming on this have I been. Okay, so basically three types of internet are there. Three types of net are there. The first net is known as surface web. The first net is known as surface web. The second net is known as we can say deep. Yeah, very good. Deep web. Third one is known as dark web. Okay. तीन टाइप के आपके होते हैं पूरे वेब. एक होता है सरफेस वेब, एक होता है डीप वेब, एक होता है डार्क वेब. तो जितने भी जो क्रिमिनल्स हैं, जो फ्रॉस्टर हैं, अटैकर्स हैं, हैकर्स हैं, वो क्या करते हैं हैकर्स लोग कि जब भी वो कोई अगर जगह पे चोरी करते हैं या किसी कंपनी के ऊपर अटैक करते हैं या कोई भी कैसे ऐसा अटैक करते हैं तो जितना भी डेटा उनको मिलता है वहां से वो उसको सेल करते हैं. सपोज मैंने कंपनी पर अटैक किया, फॉर एग्जाम्पल एबीसी कॉरपोरेशन. मैंने क्या किया वहां पे कंपनी पर अटैक किया, मैं एक हैकर हूँ, एक अटैकर हूँ. मैंने वहां से पूरा रिकॉर्ड निकाल लिया. अब क्या होगा, अब मैं उस रिकॉर्ड को सेल करूंगा, उसको बेचूंगा. तो अब आप सोचिए कि मान लो मेरी कंपनी थी फॉर फाइनेंस, या सपोज अगर मेरी कंपनी थी फॉर ई कॉमर्स वेबसाइट. लेट मी एग्जाम्पल फॉर दैट फ्लिपकार्ट. सपोज अगर मैं फ्लिपकार्ट हूँ एग्जाम्पल के लिए, तो अगर मेरे मेरे कंपनी पर अटैक हुआ और किसी हैकर ने क्या किया, किसी हैकर ने पूरा रिकॉर्ड ले लिया कहां से, उस फ्लिपकार्ट के सर्वर से. अब क्या करेगा, अब वो हैकर उसको सेल करेगा. कहां सेल करेगा रिकॉर्ड को, इस डार्क वेब में जाके. कौन से वेब में, डार्क वेब. नाम ही ना डार्क, मतलब काली दुनिया. हाँ नाम ही है ना, काली दुनिया. सो क्या करेगा वो हैकर क्रिमिनल, वहां जाके रिकॉर्ड को सेल करेगा. अब आप सोचिए कि वो रिकॉर्ड किसका, किसके काम आएगा रिकॉर्ड. वो जस्ट ट्राई टू अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन कि वो जो रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड ऑफ फ्लिपकार्ट, वो किसके काम आएगा, कौन उसको जाएगा परचेस करना. बाकी जो हैकर्स बैठे हुए हैं जिनको मॉनेटरी बेनिफिट मिल सकता है. वेरी गुड, एक्सेलेंट. एक तरीका तो क्या है कि जो उससे बेनिफिट ले सकते हैं उनके काम आएगा. दूसरा, जो उसके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो उस बिजनेस के कॉम्पिटिटर्स हैं, वो उनके जो काम आ सकता है कि कितने कस्टमर हैं, वो क्या बाय करते हैं, उन्हें किस रेट पे सेल किया जाता है, वो क्या चीजें देखना पसंद करते हैं, उन्होंने लास्ट टाइम कब बाय किया था, क्या चीज बाय किया था, कहाँ रहते हैं, क्या लाइक करते हैं, क्या डिसलाइक करते हैं, वो काम आएगा रिकॉर्ड उनके. तो यहाँ पर क्या होगा कि जो रिकॉर्ड जब बिकने के लिए मार्केट में आता है, तो ये जो कंपनी है ना हैव आई बीन, ये क्या करती है, ये भी उस रिकॉर्ड की कॉपी एक रख लेती है. दे ऑल्सो डू सेम थिंग, ये भी वो रिकॉर्ड को परचेस कर लेते हैं और अपने पास रख लेते हैं. एंड देन दे आर हेल्पिंग द मल्टीपल एजेंसीज. अब ये क्या करते हैं, ये फिर हेल्प करते हैं मल्टीपल एजेंसीज की, क्योंकि रिकॉर्ड केवल कंपनी का ही लीक नहीं होता है, रिकॉर्ड लीक होता है बैंक्स का भी, रिकॉर्ड लीक होता है गवर्नमेंट का भी, रिकॉर्ड लीक होता है गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट्स का भी, कॉलेज का भी, मतलब हर डेटा है. तो क्या करती कंपनीज, ये जो कंपनी है ये वो रिकॉर्ड परचेस करती है उन हैकर से, क्रिमिनल से, और फिर अपना ये डेटाबेस बनाती है. तो जब भी हम सर्च करते हैं हमारा ईमेल आईडी, ये क्या कर रहे हैं, ये उसको देख रहे हैं उनके डेटाबेस के अंदर कि क्या ये ईमेल आईडी हमारे डेटाबेस में अवेलेबल है या नहीं है. अगर है तो ये रिकॉर्ड कब आया था और किसने उसको शो किया था. आप समझ रहे हैं कंपनी क्या कर रही है, ये रिकॉर्ड बाय करते हैं डार्क वेब से, फिर इसको ये मेंटेन करते हैं अपने डेटाबेस के अंदर, और फिर अगर सर्च करता है उसको दिखा देते हैं. सर डार्क वेब को मतलब हम एक्सेस कर सकते हैं या फिर ये कोई ना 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 प्लीज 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 गाइस, वंस अगेन अ बिग डिस्क्लेमर, प्लीज वंस अगेन अ बिग डिस्क्लेमर, प्लीज डू नॉट ओपन एनी डार्क वेब, इट्स विदाउट एनी कंप्लीट नॉलेज. डार्क वेब इट्स ऑफेंसिव इंटरनेट, वो एक ऑफेंसिव इंटरनेट है, वहां पे प्लीज आप ये चीजें एक्सेस मत कीजिएगा और ना ही उसको ओपन कीजिएगा, बिकॉज उसके लिए वी नीड डिफरेंट टूल्स, डिफरेंट टेक्निक्स आर रिक्वायर्ड, अ डिफरेंट लर्निंग इज रिक्वायर्ड. ओके, अभी अगर टाइम रहा तो आई विल ट्राई टू शो ऑल दिस थिंग्स ऑल्सो, बट प्लीज डोंट एक्सेस विंडोज मशीन. आप अपने विंडोज मशीन से उसको एक्सेस मत कीजिएगा, उसके लिए अलग से आता है ब्राउजर, उसके लिए अलग से आता है एक ऑपरेटिंग सिस्टम, एंड बेसिकली वो हमें काम नहीं करना है. ओके, सो प्लीज डोंट गो फॉर इट.